बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, कैसे हैं आप। आज की इस वीडियो में हम आपको मोबाइल चार्जिंग अडाप्टर के बारे में बताएंगे। ये हमारे पास दो तरह के मोबाइल चार्जिंग अडाप्टर पड़े हुए हैं। एक हमारे पास इन्फिनिक्स का मोबाइल चार्जिंग अडाप्टर पड़ा हुआ है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी में, बहुत ही अच्छी शेप है इसकी, ये देखें। और इसके साथ ये हमारे पास पड़ा हुआ है 30 वाट में एक अडाप्टर पड़ा हुआ है। ये लाट का अडाप्टर है, 4 एम्पेयर में, बहुत ही अच्छी क्वालिटी में। ये चार्जर क्विक चार्जर है, फास्ट चार्जिंग अडाप्टर है, फास्ट ऑप्शन देता है। और ये इन्फिनिक्स का चार्जर भी जो है हमें फास्ट ऑप्शन देगा। और इसकी स्पेसिफिकेशन ये आपको सामने शो करवा रहे हैं, ये देखें। ये आपको स्क्रीन पे नज़र आ रही है, आप इसे ज़रा गौर से देख लें। ये इसकी स्पेसिफिकेशन है। 2 और 3 एम्पेयर में ये चार्जिंग अडाप्टर है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी में है। और इसके साथ ये जो हमारे पास 30 वाट में अडाप्टर पड़ा हुआ है, लाट का अडाप्टर है, ये देखें। इसका वेट भी काफ़ी है, आप इसे हाथ में उठाएंगे तो आपको महसूस हो जाएगा कितना अच्छा अडाप्टर है, कितनी अच्छी क्वालिटी में होगा। और इसकी स्पेसिफिकेशन ये जो आपको हम दिखा रहे हैं स्क्रीन पे, आप इसे ज़रा गौर से देख लें। ये 30 वाट में अडाप्टर है। और इसकी एम्पेयर आउटपुट जो है हमारे पास 4 एम्पेयर हैं। और ये फास्ट ऑप्शन देता है, फास्ट चार्जिंग अडाप्टर है। ये देखें, इन्हें हम ज़रा खड़ा करके आपको दिखाएंगे। बहुत ही अच्छी क्वालिटी में ये चार्जिंग अडाप्टर हमारे पास पड़े हुए हैं, बहुत ही अच्छी क्वालिटी है, बहुत ही अच्छी शेप है इनकी। फास्ट चार्जिंग अडाप्टर हैं। ये बड़े मोबाइलों के चार्जिंग अडाप्टर हैं।